हेलो एंड वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज कुछ बिना टाइम वेस्ट किए बता देता हूँ कि क्या है सीन। तो है गजू मिस्ट्री बॉक्स पेज 5। सो आई थिंक ये फाइनली आ गया। मुझे 200 में उड़ा था और ऑर्डर बहुत दिन पहले किया था। मुझे लगा आफ्टर अ मंथ आया हो। सो लेट्स सी, ओपन करते हैं। ओके, सो दीज आर द स्टिकर्स। ओ भाई साहब, ये क्या है? लाउडा। ओ माय गॉड, ये नासा का क्या हुआ? यू अग्री? ओ माय गॉड, पेन हब भाई मजेदार है। थैंक यू गज्जू भाई। ये है मेरे मिस्टर बॉक्स के, देख लो गाइस। सो देख लो, प्राइस देख लो, 489 स्टिकर्स था। मैंने एक खरीदा था 200 रुपये में। सो मुझे 200 रुपये का प्रॉफिट है। अलग अलग अनबॉक्सिंग वीडियो में देखा था कि सब इनको फेस वॉश या और कुछ मिल रहा है। मुझे तो एटलीस्ट स्टिकर मिले। लक है भाई का, लक। थैंक यू गज्जू बॉय। लेट्स गो। थैंक यू, बाय बाय, पीस आउट, लव यू ऑल, लाइक शेयर सब्सक्राइब, बाय।